Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज वर्षा 13 जिला को येलो वार्निंग आज यही सब जिले में भयंकर कालबैशाखी नहीं सतर्क सूचना हो पारे वज्रपात वर्षा तेज जाना क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ई चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथा तेज राज्य में गत किछि दिन धरी कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा होउछि। गत सोमवार गोपालपुर में सर्वाधिक 30.8 मिलीमीटर वर्षा होता बेले कोरापुट में 29 रायगढ़ में 28.2 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर केन्दुझर कटक भुवनेश्वर बलांगीर सहित अन्य केतक जिले में वर्षा होइछे। मंगलवार राज्यर विभिन्न जिले में झड़ वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर आज उपकूल ओडिशा समेत मयूरभंज केन्दुझर में घड़घड़ी बिजुली सहित हल्का मध्यम धरण वर्षा हो पारे। एसहित मोट 13टी जिले में कालबैशाखी वर्षा होगा सहित घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहीपे किसी स्थान में कुआपथर वज्रपात वर्षा होईपारे बोली सूचना रही। यह जिलागुड़िक मध्य बालेश्वर भद्रक जाजपुर जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा कटक खोर्धा पुरी नयगढ़ गजपति गंजाम मयूरभंज केन्दुझर आदि रही। तेज कालबैशाखी वर्षा जो गरम और गुड़गुड़ लोके आश्वस्त होते आगक तापमात्रा पुणी वृद्धि पाइब एने सूचना रही। तेज आसंता 5 दिन मध्य तापमात्रा 5 ରୁ 6 डिग्री सेल्सियस पर्यंत वृद्धि पाइब बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर।